मुझे 90% समझ आ रहा, मैं क्या करूं? पल्स बताइए सर प्लीज। तुम नर्सरी में हो तो तुमको किसी ने सब्सक्रिप्शन कैसे दिला दिया है भाई? नर्सरी के हमारे छोटे भाई बहन, तुम पहले ABCD सीखो। तो तुम्हारे लिए होमवर्क दे रहा हूँ। बड़ी ABCD छोटी ABCD से कितनी साल बड़ी है ये मुझे कल बताओगे। नहीं बताया तो तुम्हारा सब्सक्रिप्शन ब्लॉक करा दूंगा विनय भाई।